Everyone, welcome back to my YouTube channel Kapish Education Hub. I am Dimanshi. So today we are going to do chapter Tansen of class 6, your book A Pact with the Sun. Before watching this video, I request you all to please keep your textbook with you so that you can focus and write up the difficult words on it. So let us begin our chapter. Tansen, that is chapter 5 of the book A Pact with the Sun. Okay, as we know that we all are different from each other, okay, and we all have different types of talent. Okay, so we will also read some talent about Tansen, who was he in this chapter. Tansen was the only child of his parents. कहते कि जो Tansen था वो सिर्फ अपने मतलब पेरेंट्स का एक ही एक बेटा था. नॉटी बट नॉटी यानी कि शैतान था, लेकिन खूबियों से भरा हुआ था. He imitated the calls of birds and animals perfectly. Imitating means कि रिपीट करना, जैसे कि अब कह लो कि हम गाने गाते हैं, ठीक है, उस टाइम पे वैसे गाने तो नहीं होते थे. किसके इमिटेट यानी कि बर्ड्स की आवाजों को, एनिमल्स की आवाजों को परफेक्टली बहुत एक सुंदर रूप से बोलता था. Once he tried to frighten a group of travelers by roaring like a tiger. कहते कुछ मेरे पर क्या किया कि tried क्या frighten मतलब कि डरा. ग्रुप था travelers का, उन्हें टाइगर की तरह घुरघुरा के यानी कि टाइगर जैसे आवाज निकालता है ना, उसकी तरह आवाज निकाल कर उसने ग्रुप ऑफ ट्रैवलर्स को फ्राइटन के यानी कि डरा दी. May have heard the name of the Tansen. कहते कि आपने Tansen का नाम सुना होगा. The greatest musician of the country has been this. कहते कि आपने Tansen का नाम सुना होगा, जो कि एक बहुत ही अच्छा musician है हमारी country का. A singer called Kundan Mishra and his wife lived in a barrack near Guwahati. So we have given here the name. Okay. The singer whose name was Kundan Mishra and his wife. The name of wife is not specified in this chapter. Okay, live near the Bihar, near the Gwalior. So we have given in this line. We become clear that we have given the place of their living. Tansen was their only child. So his father's name was Mukundan Mishra, and they lived in Bihar near Gwalior. It is said that he was naughty child. कहते कि ये कहा जाता है कि बहुत ही शैतान बच्चा था. We all are naughty in our small age. In our childhood, we all are naughty. It is said that he was naughty child. Sorry, कहते often he ran away to play in the forest. कहते कि often कभी कभार ही मतलब often यानी कि generally. Often हमने पढ़ा हुआ है ना एडवर्ब फ्रीक्वेंसी में कि often हमारे यूज होता है कि वो चले जाता था, अक्सर चले जाता था जंगल में खेलें. सो लर्नड इमीडिएट परफेक्टली द कॉल ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स. सो यानी कि जल्द ही उसने जंगल में बर्ड्स एंड एनिमल्स तो होते ही हैं कि चॉपिंग बर्ड्स की चॉपिंग एनिमल्स की डिफरेंट डिफरेंट वॉइस जैसे टाइगर की रोअरिंग होगी, ठीक है, गांव की मूव होगी, ठीक है. तो उसने ऐसे इमीडिएट यानी कि परफेक्टली को सुर तो जैसे हम कहते थे ना ऐसे एक कला होती है, ठीक है. तो वो एक बहुत ही अच्छी तरह एक अच्छे रूप से उन्हें रिपीट कर लेता था, ठीक है. देखो ये तानसेन जो पेड़ में चढ़ा हुआ. ओके, नेक्स्ट हम कहते हैं अ फेमस सिंगर नेम स्वामी हरिदास, ठीक है. अब इसमें हमें उन्होंने बताया कि फेमस सिंगर वाज वंस ट्रैवलिंग थ्रू द फॉरेस्ट विद हिज डिसिपल्स. स्वामी हरिदास इज द फेमस सिंगर एंड डिसिपल मींस द फॉलोअर्स, जो उनके साथ जैसे कह लो कि उनके शिष्य थे, उनके स्टूडेंट्स थे, ठीक है. Tired, the group settled down to rest in the shady grove. कहते कि tired यानी कि थके हुए थे, obviously एक journey पे भुगते हुए थे, आ रहे थे तो थके हुए थे भुगते. Tired, the group settled down in a shady grove. Shady grove की grove trees होते हैं, mangroves जिसे हम usually कहते हैं. कहते कि shady यानी कि उसकी छाँव के नीचे वो जंगल में बैठे. Tansen ने उन्होंने देखा stranger in the forest. उसने अपने आप से कहा कि stranger यानी कि अजनबी है forest में. It will be fun to frighten him. कि बहुत मजा आएगा उन्हें डराने. He hid behind a tree and roared like a tiger. वो पेड़ के पीछे छुप गया और टाइगर की तरह उसने घूमता जिसके बाद The little group of travelers scattered in fear when Swami Haridas called them together. कहते कि जो उसके disciples थे, जो उन स्वामी के जो students थे, ठीक है, उनके followers थे, वो scattered हो गए. Obviously हम भी कहीं जाए, हमें भी शेर की आवाज आए तो हम भी डर के इधर उधर भागेंगे. तो उसके जो disciples थे गुरु जी के, वो भागे, लेकिन स्वामी हरिदास
पांडास वही रहे और उन्होंने कहा उनको इकट्ठे बुलाया, कहते कि डरो मत, टाइगर्स आर नॉट ऑलवेज डेंजरस, कि टाइगर्स हमेशा ही डेंजरस नहीं होते, लेट अस लुक फॉर दिस वन, कि हम देखते हैं कि ये डेंजरस है कि नहीं है. Suddenly one of his men saw a small boy hiding behind a tree. कहते कि suddenly एक आदमी ने उनके ग्रुप में से तानसेन को, उन्हें तो नहीं पता था, तो तानसेन ने उन्होंने कहा कि ग्रुप को देखा कि पीछे वो ट्री के पीछे छुपा हुआ था. There are no tigers here, master. उन्होंने बोला कि मास्टर यहाँ पे कोई टाइगर्स नहीं है, सिर्फ ये नॉटी बॉय है. Tansen learned the music from Swami Haridas for 11 years. He stayed with a holy man called Muhammad Ghaus. He married Husaini, one of the ladies in the court of Rani Mirgani. आगे बढ़ेंगे. Swami Haridas did not punish him. उन्होंने उसे सजा नहीं दी. He went to Tansen's father and said, "Your son is very naughty. He is also very talented. I think I can make him a good singer." वो कहते हैं, एक जो गुरु का शिष्य होता है, एक हमारे भी टीचर्स होते हैं, उन्हें हमसे ज्यादा पता होता है कि हम कैसे, ठीक है. टीचर को पता होता है कि उसका स्टूडेंट कितना काबिल है. जरूरी नहीं है कि जो स्टूडेंट क्लास में टॉप करता हो, इंटेलिजेंट हो, वही अच्छा. अब इसमें देखो, इसमें वो कह रहे हैं कि मैं नॉट था, ठीक है, लेकिन मैं बहुत ही टैलेंटेड था. हम सबके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टैलेंट होता है, किसी में स्टडिंग का होता है, किसी में सिंगिंग का, किसी में डांसिंग का, किसी में एक्टिंग का, हर एक के अंदर कोई भी टैलेंट होता है. तब अब उसके गुरु थे, तो उन्होंने उसे अपना स्टूडेंट बनाने से पहले ही उन्हें पहचान लिया था कि ये एक अच्छा सिंगर बन सकता है. तभी तो उन्होंने उससे बात की, उसके फादर से उन्होंने कहा कि आपका बेटा बहुत ही शैतान है, लेकिन ये बहुत ही साथ में खूबियाँ है, इसमें बहुत ही टैलेंटेड. I think I can make him a good singer. कि कहते कि मुझे लगता है कि मैं इसे good singer बना दूँगा. Tansen was 10 years old when he went away with Swami Haridas. कहते कि Tansen 10 साल का था जब वो स्वामी हरिदास के साथ चला गया. उनके साथ 11 साल के लिए रहा, यानी कि 21 साल टोटल हो गए उसकी उम्र, कि जब तक वो अपनी सिंगिंग सीख रहा था. 10 साल पहले, ठीक है, 11 बाद में, तो 10 प्लस 11 कितने हो गए हमारे 21. At about this time, his parents died. कहते कि इस time तक उसके parents की death हो चुकी थी. Mukundan Mishra's dying wish was that Tansen should visit Muhammad Ghaus of Gwalior. वो कहते होते हैं कि आखिरी इच्छा, तो उसके कह लो कि उसके पापा की आखिरी इच्छा, sorry, Mukundan Mishra, उसके जो पापा थे उनकी आखिरी इच्छा थी कि Tansen जो है वो मोहम्मद गौस के पास, जो कि ग्वालियर के हैं, उनके पास जाए. मोहम्मद गौस एक होली मैन, कहते हैं पवित्र आदमी, जैसे प्रीस्ट पंडित टाइप होते हैं, ठीक है, एक वैसे थे. मुकंदन मिश्रा हैड लॉन्ग बीन डिवोटेड टू हिम, तो उनकी तरह बहुत ही डिवोटेड था, कह लो कि उन्हें भगवान की तरह मानता था, उनके लिए बहुत ही श्रद्धा थी उनके मन. मुकंदन मिश्रा लॉन्ग बीन डिवोटेड टू हिम एंड ऑफन विजिटेड हिम, उन्हें बहुत अच्छा मानता था, उन्हें अक्सर वहां पे मिला, मतलब उनके पास जाता था मिलने के लिए. While living in the Gwalior with Muhammad Ghaus, Tansen was often taken to the court of Rani Mirghnai. Mirghnai. Pronunciation is Mirghnai. Okay. वो कहते हैं कि जब वो ग्वालियर में मोहम्मद गौस के साथ रहते थे, तानसेन ऑफन, यानी कि अक्सर उसे रानी मृगनयनी के कोर्ट में, यानी कि उनके दरबार में लिया जाता था, जो कि एक बहुत ही खुद ही में एक अच्छी म्यूजिशियन थी. Then he met and married one of the ladies of the court. वहाँ पे वो एक कोर्ट की लेडी को मिला, ठीक है, her name was Husaini. उसका नेम क्या था? हुसैनी था, ठीक है. तो कहते हैं कि उसने वहाँ पे रानी के दरबार में एक लेडी थी हुसैनी, उसके साथ शादी कर ली. तो स्वामी हरिदास की वो भी एक डिसाइपल बन गई, जो हुसैनी थी वो भी स्वामी हरिदास की डिसाइपल. Tansen and Husaini have 5 children who were very musical. कहते कि Tansen, कहते कि जब Tansen है उसके और Husaini जो उसकी वाइफ थे, उनके 5 बच्चे थे, वो भी बहुत ही म्यूजिशियन थे. Obviously उनके टैलेंटेड जीन्स उनमें भी गए, ठीक है. Tansen had by this time become very famous. कहते कि इस टाइम पर जो Tansen था वो बहुत ही फेमस बन गया था. Sometimes he sang before Emperor Akbar, के Emperor Akbar बादशाह अकबर के सामने भी वो बहुत बार गा चुका था. Who was so impressed by him and insisted Tansen should join the court. जिसने कि बहुत इंप्रेस हुआ, बहुत ही खुश हुआ और उसे इंसिस्ट किया, कि उसे कहा कि आप कोर्ट को ज्वाइन करो. Tansen became favorite in Akbar's court. He once asked to sing Ragha Deepak. Tansen asked his daughter and her friend to sing Rag Megh after Rag Deepak to contract the effect of the letters. में पढ़ेंगे क्या है? कहते कि Tansen गया था अकबर के दरबार में 1556 में, और बहुत
ग्रेट फेवरेट बन गया था एम्परर का। अकबर उसे बुलाते थे तानसेन को रात में भी दिन में भी गाने के लिए। क्वाइट ऑफन ही वुड जस्ट वॉक इन टू तानसेन हाउस टू हियर हिम, कहते कि कभी कभार वो तानसेन के घर में भी चले जाते थे उसे सुनना चाहते कि उसे प्रैक्टिस करते हुए सुनना चाहते। He also gave him many presents, कि उसे बहुत ही त्योहार तो फेस्टिवल्स हो गए मेरी सॉरी बहुत ही उसे तोहफे भी देते थे गिफ्ट्स भी देते थे। Some of the courtiers became jealous of Tansen. Obviously जो jealousy की फीलिंग होती है ना वो कह लो कि हमारे ऊपर एक बेकाबू सी हम काबू से कर सकते हैं ठीक है हमारे माइंड से साइकोलॉजिकली फील होते हैं कि courtiers यानी कि जो उनके मंत्री थे वो Tansen के jealous होने लग पड़े। और ऑब्वियस है कि जो एक टैलेंटेड है ठीक है उसकी तरफ तो ऑब्वियसली अकबर को उस पर प्राउड ही फील प्राउड फील होगा ठीक है। अकबर को उस पर एक तरह से हम कह रहे हैं प्राउड भी फील हुआ क्योंकि वो एक उनमें से कोर्ट में से एक था ठीक है तो उसे बहुत सारे प्रेजेंट देते थे तो इसलिए जो उनके कोर्टियर्स थे उससे जेलस होने लगे। Michel Lambert be able to rest till Tansen is ruined, कहते कि हम तब तक कहते होते हैं ना मूवीज में टीवी सीरियल तब तक चैन के सांस नहीं लूंगी अगर इससे मैंने अपना बदला पूरा नहीं कर लिया। तो कहते इसमें भी वही कह रहे Michel Lambert be able to rest till Tansen is ruined, कि तब तक हम चैन के सांस नहीं लेंगे जब तक Tansen को हम बर्बाद नहीं कर देते। दे डिक्लेयर्ड उन्होंने कहते कि ऐलान कर दिया। One of the courtiers, Shaukat Mian, have bright idea. कहते कि एक courtier जिसका name था Shaukat Mian. देखो आपको इसमें से one words भी आने हैं, ठीक है? आपको extract भी आने हैं, तो इसमें जो आपको इतने courtiers के name दिए हुए हैं, ठीक है? जिसके पास वो ग्वालियर में गया, उसके father का name, ठीक है? उसके स्वामी हरिदास, मुकंदन मिश्रा, ठीक है? मोहम्मद गौस और अभी गया शौकत मियां, ठीक है? आपको ये याद रखने पड़ेगा। और अभी ये राग मेघ और राग दीपक का भी आपको कंसेप्ट याद रखना होगा बिकॉज इसमें क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है? कहते हैं कि शौकत मियां के पास एक बहुत ही अच्छा आइडिया है, लेट अस मेक हिम सिंग राग दीपक ही से। अब राग दीपक क्या है वो मैं अभी आपको बताती हूँ। राग दीपक एक राग है जिससे गाने से कि जो इंसान उसे गा रहा होता है वो एशेस यानी कि राख में कन्वर्ट हो जाता है, मींस कि वो जल जाता है, ठीक है? हाउ विल दैट हेल्प अस, आस्क्ड अनदर मैन, एक और आदमी ने पूछा जब उसने एक आइडिया कि हमें हेल्प कैसे करें। कहते हैं अगर वो कहते कि अगर राग दीपक को हम प्रॉपरली संग करें प्रॉपरली गाए इट मेक्स द हेयर सो हॉट दैट द सिंगर इज वांटेड टू एक्सेस, कि कहते कि हवा को इतना ज्यादा गर्म कर देता है कि जो उसे गा रहा होता है सिंगर वो एशेस में बर्न हो जाए यानी कि जलकर राख हो जाता है। Tansen is very good singer. If he sings Raag Deepak, he will die and we will be rid of it. Tansen एक अच्छा सिंगर था, कहते कि अगर Tansen इसे गाएगा ठीक है तो क्या होगा कि वो जलकर राख हो जाएगा क्योंकि उन्होंने क्या कहा कि अगर प्रॉपरली गाया जाए तो कहते हैं Tansen इसे गाएगा वो बहुत ही अच्छा सिंगर है वो जलकर राख हो जाएगा और हमें उससे छुटकारा मिल जाएगा, ठीक है? क्या कहते हैं फिर से रिपीट करती हूँ कि अगर Tansen बहुत ही अच्छा सिंगर है अगर वो उसे गाएगा तो वो एशेस में बर्न हो जाएगा यानी मर जाएगा और हमें उसे छुटकारा मिल जाएगा, ठीक है? We don't think Tansen is a great singer. Shaukat Mian went to the Akbar and said, we don't think Tansen is a great singer. अब उन्होंने एक प्लान बनाया था, ठीक है? Shaukat Mian अकबर के पास गया और उसने बोला कि हमें नहीं लगता कि Tansen एक ग्रेट सिंगर है, let us test him, कि हम उसका एक टेस्ट लेते हैं। Tell him to sing Raag Deepak, कहते कि आप उससे बोलो कि वो Raag Deepak गाए। Only the greatest singers can sing it properly, कहते कि जो बड़े बड़े सिंगर्स बहुत ही कामयाब सिंगर्स होते हैं वही ऐसे अच्छी तरह से गा सकते हैं। मेन उनका फोकस तो ये था कि अगर वो अच्छी तरह से गाएगा तभी तो वो जलकर राख हो जाएगा वो मर जाएगा। Of course he can sing it, अकबर ने बोला कि of course अबे उसको उसके ऊपर पूरा भरोसा था, ठीक है? उसके ऊपर पूरा भरोसा था कि वो एक अच्छा सिंगर है बिकॉज वो उसके कोर्ट में भी गाता था। Tansen can sing anything, कहते कि जो Tansen है वो कुछ भी गा सकता। अकबर से Tansen was afraid but could not disobey the king. अकबर ने कहा कि Tansen डर सकता है लेकिन कभी भी अपने राजा का जो ऑर्डर है उसे डिसओबे यानी कि उसे मना नहीं कर सकता। Very well my lord, he said, but give me time to prepare myself, कहते सॉरी अकबर ने बोला और Tansen डर गया था लेकिन उसने किंग का ऑर्डर डिसओबे नहीं किया। उसने बोला कि ठीक है माय लॉर्ड, ठीक है, कहते हैं ना जो हुक्म महाराज, ठीक है? उन्होंने कहा कि लेकिन मुझे थोड़ा सा टाइम दो मैं अपने आप को प्रिपेयर कर सकूं। Tansen घर पे गया, उसने कभी भी इतना डाउन था, दुखी और इतना कहते कि ना कुछ नहीं था। आई कैन सिंग द राग, he told his wife, but he gives often not
not only set the lamps or light it, also मैंने जैसे अपनी वाइफ को बोला कि मैं वो गालूंगा, लेकिन अगर मैंने वो गाया तो सिर्फ वो आस पास को नहीं, लैम्प्स को नहीं बल्कि मुझे भी जला देगी. देन ही हैड एन आइडिया, समवन सिंग्स राग मेक एट द सेम टाइम एंड सिंग्स इट प्रॉपर्ली, इट विल ब्रिंग इट. परहैप्स अब डॉट इज सरस्वती एंड हर फ्रेंड रूपवती विल आल्सो डू इट. बस अब उसके पास भी एक आइडिया, कहते हैं कि मैं तब बच सकता हूँ अगर सेम टाइम पे यानी कि वेंचुअली उसी टाइम पे कोई राग मेक खाए. ठीक है, तो बारिश हो जाएगी. मेघ मतलब कि बारिश कहा जाता है. ही टॉट द टू गर्ल्स टू सिंग राग मेक, उसकी बेटी सरस्वती और उसकी फ्रेंड रूपवती. उसने दोनों लड़कियों को राग में एक अच्छी तरह से बोला सिखाया थे, प्रैक्टिस नाइट एंड डे फॉर टू डेज. दिन रात उन्होंने प्रैक्टिस की. दो हफ्ते तानसेना ने बोला यू मस्ट वेट टिल द टाइम लैम्प स्टार्ट बर्निंग, कहते कि आपको तब तक बर्न करना है जब तक कि जो लैम्प है वो जलना स्टार्ट करे. देन यू स्टार्ट सिंगिंग, कि जब वो बनना जलना स्टार्ट करे तब आप करना शुरू कर दिया. बोथ राग वर्स संग अकॉर्डिंग टू द प्लान. अकबर फिनिश्ड तानसेन्स एनिमल्स तानसेन डाइड इन 1595. द लेजेंड गोज दैट ऑन द अपॉइंटेड डे टू होल डाउन असेंबल नियर द तानसेन सिंह राग में, कहते कि जिस दिन उसे अपॉइंट किया गया, जो बोला गया था तानसेन वहां पे गया, उसने गाया. व्हेन ही बिगन टू सिंग द एयर बिकम वार्म, जब वो गया तो एयर वार्म होने शुरू हुई. सम पीपल इन द ऑडियंस वर बैथिंग द प्रेस्पिरेशन. प्रेस्पिरेशन मींस कि पसीना जब आता है उसे सबको कहते हैं प्रेस्पिरेशन. जब आप साइंस की वीडियो में वॉच करोगे तो आपको उसमें मिलेगा. लीव्स ऑन द ट्रीज ड्राइड अप एंड फेल इनटू द ग्राउंड, कि वो सूख गया. जो ट्रीज के लीव्स थे वो भी नीचे गिरना शुरू हो गया. एज द म्यूजिक कंटिन्यूड बर्ड फेल डेड बिकॉज ऑफ द हीट एंड वाटर इन द रिवर बिगेन, कहते कि पंछी भी मरने लग पड़े तेज गर्मी की वजह से, वाटर बॉयल होने लग पड़ा. People cried out in terror as flames shot up out of the nowhere and lighted a lamp. Flames on a very lamplight ho gaya, matlab ki raag mein ke gaane ka time aa gaya. At once Saraswati and Rupati began to sing raag mein ko gaane lag padi. The sky clouded over and the rain came. Kehte ki jaise hi unhone raag mein gaana shuru kiya, sky mein badal aa gaye aur barish aa gayi. Tansen was safe. Tansen bach gaya. The story goes that he was very ill after this and Akbar was sorry that he had caused him so much suffering. कहते कि स्टोरी जाती है कि वो बहुत इसके बाद बीमार हो गया और अकबर इसके लिए बहुत ही शर्मिंदा था. ऑब्वियसली वो तो शर्मिंदा ही होता है, तो वो कुछ नहीं कर सकता है. तो उसके ही मंत्रियों ने इतना षड्यंत्र रचा था. He punished Tansen's enemies. उन्होंने तानसेन के दुश्मनों को पनिश किया. तानसेन रिमेंड इन अकबर्स कोर्ट सिंगर टिल 1585 व्हेन ही डाइड. कहते कि मरने तक 1585 में जब वो मरा तब तक वो उसके कोर्ट का सिंगर रहा. He composed several new rags. Tansen's tomb in Gwalior is place pilgrimage for musicians. कहते हैं कि जैसे हम अपने आप को भगवान की तरफ डिवोट करते हैं, वैसे जो सिंगर होते हैं वो पिलग्रिमेज, कहते हैं कि भक्ति का स्थान है. तो